ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء وقال تعالى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. محترم حاضرین، ہماری اس سے پہلے کی گفتگو سلسلہ وار جو خطبہ جمعہ میں جاری تھی اس کے مطابق آج سے ہمیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے غزوہ خندق پر گفتگو کا آغاز کرنا تھا، لیکن اس سے پہلے کے جمعہ میں گزشتہ ہفتہ شیطانہ کی بستی میں جمعہ کا خطبہ ہوا، وہاں اتحاد و اتفاق اور اصلاح کے موضوع پر میں نے کچھ باتیں عرض کی، اس میں کچھ باتیں باقی رہیں اور اسے ریکارڈنگ وغیرہ سننے کے بعد کچھ حضرات سے گفتگو ہوئی تو ان کا مشورہ ہوا کہ مالیگاؤں میں بھی خطبہ جمعہ میں اس موضوع کو بیان کیا جائے، بلکہ انہوں نے کہا کہ وہ باتیں جو وہاں کہی گئی ہیں وہ یہاں کہی جائیں. ہو سکتا ہے ان کے مشورے اور میرے غور و فکر کرنے کے بعد مجھے محسوس ہوا کہ واقعی یہ موضوع آج کے ماحول میں وہ ہمارا گھریلو سماجی اجتماعی معاملہ ہو یا پھر خارجی طور سے مسلمانوں کے حالات کے پیش نظر دیکھا جائے کہ مسلمانوں کے خلاف آج کیسے ماحول بن رہا ہے، حالات بد سے بدتر اور تنگ سے تنگ تر ہوتے جا رہے ہیں. ہاں، ہم یہ دیکھ رہے ہیں ملکی سطح پر حکومت کی قساوت، عوام اور خاص طور سے مسلمانوں کے لیے ان کی سختیاں دیکھ رہے ہیں. کسانوں کا معاملہ مسلمانوں کا معاملہ نہیں ہے، ملک کا ہے، ایک اکثریت کا ہے. اتنے لمبے عرصے سے وہ احتجاج کر رہے ہیں، صاف اور صریح طور پر نظر آ رہا ہے کہ وہ قوانین جن کے خلاف احتجاج کیے جا رہے ہیں وہ قوانین سراسر عوام یا عام کسانوں کے لیے ظلم ہیں، بلکہ ان کے ساتھ ہی نہیں ہوگا جب ان کی پیداوار پر کارپوریٹ سیکٹر کا قبضہ ہوگا تو عوام کے لیے بھی بڑی دقتیں ہوں گی، وہ سستا خریدیں گے اور انتہائی مہنگا بیچیں گے. ایک طرف مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، بے روزگاری جو بیماری اور وبا کی شکل میں جو صورتحال تھی اس کی وجہ سے، اس کی بنیاد پر معیشت کا معاملہ ڈگمگایا ہوا ہے اور عام آدمی، کمزور آدمی اور اس میں سر فہرست مسلمان سب سے زیادہ جھونجھ رہا ہے. ہمارے اپنے شہر کی صنعت کا معاملہ دیگر گو ہے، بحران کا شکار ہے. پھر ہر روز نئے نئے قوانین موجودہ حکومت بنا رہی ہے، تیزی سے بنا رہی ہے، الگ الگ ریاستوں میں ہم پڑھ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہیں لو جہاد کے نام پر. ہاں، ابھی مدھیہ پردیش میں چھوٹے معاملے پر فساد ہوا اور ہم جانتے ہیں کہ یہ کس طرح ہوتا ہے. ہاں، پتھر چلانے کا الزام لگایا جاتا ہے مسلمانوں پر اور پھر انہی کا نقصان ہوتا ہے، پھر انہی کی گرفتاریاں ہوتی ہیں. اب مزید یہ اخبارات کہہ رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ جو اصل مجرم ہیں جنہوں نے حملہ کیا رام مندر بنانے کے لیے، مسلمان علاقوں میں چندے کے لیے بھیڑ بھاڑ کے ساتھ گئے اور پھر پتھر کا بہانہ کر کے فساد مچایا، لوٹ مار کی، نقصان پہنچایا، ان کی ویڈیو شوٹنگ تصویروں کے باوجود ان کے خلاف کاروائی برائے نام دکھاوے کی یا یوں کہیے نہیں ہو رہی ہے، اس کے بالمقابل مسلمانوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے. لو جہاد کا قانون بنایا گیا کئی ریاستوں میں، مسلمانوں کو اریسٹ کیا جا رہا ہے اس کی بنیاد پر. ابھی آج بھی خبر ہے کہ ایک شخص کو گرفتار ہے، کورٹ کہہ رہی ہے کہ اس کے خلاف ثبوت نہیں ہے، حکومت اور پولیس ماننے کو تیار نہیں، مطلب کسی نہ کسی بہانے اس کو لپیٹے ہوئے. پھر جو قانون گوشت کے سلسلے میں تھا، کچھ ریاستوں میں جہاں باقی تھا وہاں پھر سے بنایا جا رہا ہے،
बाज रियासतों में हुकूमत हासिल करने की मौजूदा हुकूमत सर जोड़ तो सर तोड़ कोशिश कर रही है, वहां हुकूमत हासिल होगी तो वहां क्या होगा इसका अंदाजा अहले नजर को है, हम बेहिसी का शिकार हो तो हों। ये सारी सूरत हाल इस बात पर हमको और आपको मुतवज्जे करती है कि क्या हम यूं ही हालात का धारा बहने दें, खामोश तमाशाई बने रहें और उस तरीके से जैसे कहते हैं कि एक बकरा कट रहा है दूसरा देख रहा है और अपने कटने का हम इंतजार करते रहें, जानवरों की तरह इस तरह हम बेहिसी का शिकार रहें, हम इन हालात और वाकयात को सिर्फ इस तनाजुर में देखें कि सियासी ताकतें अपने इक्तदार के हुसूल के लिए ये जुल्म कर रही हैं, ज्यादतियां कर रही हैं, कॉरपोरेट सेक्टर को मजबूत बनाने और गरीबों की मुखालफत करने के लिए, उनका खून चूसने के लिए सिर्फ ये कर रही हैं, ये वो मुसल्लत हो गए हैं और इस तरह के वाकयात एक कहना चाहिए कि मामूल का एक हिस्सा है। इनकी मुख्तलिफ इस किस्म की सियासी या मजहबी तौजीह करके हम खामोश हो जाएं। हर शख्स अवाम तो अवाम हवास भी तश्वीश में मुब्तला है और जो जितना ज्यादा जानकार है हालात पर जिसकी गहरी नजर है और इन हालात के मकासिद पर जिसकी निगाह है वो ज्यादा फिक्रमंद है। उसे दिखाई दे रहा है कि हिंदुस्तान के हालात भी इंतहाई खराबी की तरफ मायल हैं और वो तबका जो इस मुल्क को नुकसान पहुंचा रहा है, मुल्क की अक्सरियत और अवाम को नुकसान पहुंचाना चाहता है, उसके पास इख्तदार है, कुवत है और सारे गोया अब नतीजा ये निकल गया, अब तो अखबार खुलकर लिख रहे हैं हाँ कि कोर्ट हो, ईडी हो, सीबीआई हो या फिर इनकम टैक्स का इदारा हो, अब हुकूमत के हाथ में है। अगर कोई शख्स उनके खिलाफ कुछ कहता है बोलता है तो इनमें से कोई इदारे की लपेट में आ जाता है, पुलिस की, सीबीआई की, ईडी की, सियासी इंतकाम, और फिर कहा जाता है कि कुछ किया भी नहीं गया, आवाज को दबा दिया जाता। क्या ये वाकयात मैंने जो इशारे किए, मिंबर रसूल में एक हुदूद होती है कि हम बहुत ज्यादा इस तरह की बात करें तो लोगों को नापसंद होती है, हालांकि ये हमारी जिंदगी का हिस्सा है और अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम मिंबर से हालात और वाकयात की रोशनी में रहनुमाई फरमाया करते थे। तो अब सवाल ये है, मैं ये कहना चाहता हूं काबिल क्वेश्चन मार्क कि क्या ये वाकयात हमारे दीन से या हमारे लिए कोई है फिक्रिया नहीं रखते, दीन से इसका ताल्लुक नहीं है, हमारे ईमान व अकीदे से इसका कोई जोड़ नहीं है, ऐसे ही देखते रहें? जी नहीं, मैंने इससे पहले बारहा बयान किया, अहले इल्म बयान करते हैं, कुरान और हदीस बयान करते हैं कि हमारा और आपका ये अकीदा है कि अगर एक पत्ता भी किसी दरख्त से टूट कर गिरता है तो अल्लाह की मशीयत और इज्न के बगैर नहीं हिलता। अगर कोई जालिम हुकूमत मुसल्लत हो रही है, जुल्म कर रही है, हमारे हालात खराब से खराब तर होते जा रहे हैं, तो क्या इसमें अल्लाह की मशीयत और फैसला नहीं है? यकीनन है। और क्या जैसे हमको यह कहा गया कि अगर कोई शख्स ये कहता है कि फलां सितारे की वजह से बारिश मिली तो उसने सितारे पर ईमान लाया, अल्लाह का इनकार किया, ऐसे ही अगर हम ये कहते हैं कि हमारे खिलाफ जालिम हुकूमत मुसल्लत है, हमारे खिलाफ कवानीन बना रही है, महंगाई बढ़ा रही है, टैक्सेस आयद कर रही है, मईशत को तंग कर रही है, हमारे कारोबार के लिए अरसा मुसीबतें खड़ी करती जा रही है और बहुत सारे मसाइल की जिम्मेदार है, तो क्या ये सिर्फ एक आधी और आम बात है? इसका ताल्लुक अल्लाह तबारक तआला की मशीयत से, हमारे अमाल से, हमारे ईमान से नहीं है? एक मोमिन बंदा अगर कुरान और हदीस को मानता है तो यह तस्लीम नहीं करेगा। ईमान की बुनियाद पर हम ये कहते हैं कि जो कुछ हालात हैं उसकी निगाह में या तो यह हमारे अमाल के नताइज हैं या अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश है। आजमाइशें होती हैं तो मुशक्कत आती है, रुसवाई नहीं होती। अजाब आता है तो मुशक्कत और तकलीफ के साथ रुसवाई और बेइज्जती भी होती है और महसूस होता है कि दुआएं कबूल नहीं हो रही है। इस तनाजुर में भी हमें देखें तो हमें अपने आप का इंफरादी तौर पर, अपने घरों का, अपने समाज का जायजा लेना इंतहाई जरूरी है और मुसलमानों के लिए अपने लिए मुसीबत को दावत देने की जो बहुत बड़ी वजूहात है उसमें बुनियादी वजह है शिर्क और बिदात, सबसे बड़ी वजह। इसे हम इंफरादी कहें, इज्तिमाई कहें, और इंफरादी तौर से मुसलमानों की सबसे बड़ी मुसीबत है इख्तलाफ, इंतशार, खुदपरस्ती, खुदगर्जी, इज्तिमाई मफादात के मुकाबले में
जाती और खानदानी मफादात को तरजीह देना। इसी सिलसिले में पिछले हफ्ता मेरी गुफ्तगु हुई थी जैताना में, जैताना की मस्जिद में। इब्तदान मैंने उसमें इत्तेहाद और इत्तेफाक के ताल्लुक से कुरान और हदीस की तालीमात का जिक्र किया। और इस सिलसिले में मेरा ऐसा ख्याल है कि हर जमात हर ग्रोह इस सिलसिले में खूब तकरीरें करती है, और अवाम हो खवास यहां जितने लोग बैठे हैं बहुत सारी बातें इस बारे में जानते हैं, कुरान की आयतें जानते हैं कि अल्लाह ताला ने कहा है सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो, वअतसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअ। कुरान कहता है कि वला तनाज़ऊ फतफशलू, आपस में झगड़ो नहीं वरना कमजोर हो जाओगे, वतज़हब रीहुकुम, तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी, निकल जाएगी, हवा उखड़ जाएगी, कोई इज्जत नहीं रहेगी, हुकूमत नहीं रहेगी, शौकत और दबदबा नहीं रहेगा। ये सब माना है हवा उखड़ जाने का, और आज मुसलमानों की हवा उखड़ी हुई है। कुरान ने कहा कि अगर तुम्हारे दरमियान कोई इख्तलाफ हो जाए तो अल्लाह की तरफ पलटाओ और उसके और रसूल की तरफ। अगर तुम्हारा ईमान है अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, यह भी हम सब जानते हैं लेकिन सब मानते नहीं हैं, इख्तलाफ करते हैं और इख्तलाफ के हल के लिए मांडवाली की बात करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लम ने जितने इख्तलाफात का जिक्र किया, यहां तक कि आपने ये कहा था कि मेरी उम्मत में 73 फिरके हो जाएंगे, सब लोग हदीस जानते हैं, तो आपने उसका हल क्या बताया था कि निजात कौन पाएगा? इख्तलाफ करने वाले लोगों को कुरान ने कहा, पिछले हफ्ते मैंने आयतें पेश की, सिर्फ उसकी तरफ अभी इशारा कर रहा हूं कि जिन लोगों ने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया, फिरके फिरके में बांट दिया और गुरोह गुरोह में बंट गए, आपका उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। हम और आप चाहते हैं कि अल्लाह का यह फैसला हमारे ऊपर नाफिज हो कि अल्लाह कह रहा है कि नबी से ताल्लुक नहीं है। अगर हम चाहते हैं तो हम लोगों को उनमें शरीक और शामिल नहीं होना चाहिए जिनके बारे में अल्लाह ने कहा कि दीन को गुरो गुरो और फिरके फिरके में बांट दिया, जो तकसीम का शिकार हो गए और खुद मुख्तलिफ मसलक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के तरीके से हटकर इख्तियार कर रहे हैं। माना अलैहि व असहाबी, निजात पाने वाला गुरो वह है जो मेरे और मेरे सहाबा के तरीके पर है। अल्लाह के रसूल का और सहाबा का मसलक क्या था? इस सिलसिले के मानने वाले थे चिश्ती, कादरी, नक्शबंदी, सहरवर्दी, रिफाई, तिजानी, कोई सिलसिला था? ये सब बिदत है। हनफी, शाफई, मालिकी, हम्बली, क्या ये उस वक्त ये मसलक थे? नहीं थे, बाद में पैदा हुए। इमाम हनीफा, इमाम शाफई की मौजूदगी, इमाम मालिक की मौजूदगी के बावजूद उनकी वफात से काफी दिनों के बाद बतौर मसलक इनकी तरफ नस्बत शुरू की गई। उससे पहले अगर कभी नस्बत थी भी तो दरसी किस्म की थी। ये बिल्कुल वाजह और खुली चीज है, लोग मानने के लिए तैयार नहीं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, सहाबा इकराम कौन से मसलक पर थे? अल्लाह के रसूल ने कहा ना, निजात पाने वाला गुरु है जो मेरे तरीके पर सहाबा के तरीके पर होगा। आपका और सहाबा का तरीका इख्तियार कर लिया जाए तो ये मसलक बाकी बचेंगे जितने हैं। शीयत बाद में पैदा हुई, खारजियत बाद में पैदा हुई, सूफियत बाद में पैदा हुई, अशारियत, मातुरिदियत, हनफियत, शाफियत, मालिकियत, सब बात में खत्म कर दे, ये सहाबा का दीन इख्तियार कीजिए, कोई मानेगा? जाहिर सी बात है कि ये फितना तो मुकद्दर है और लोगों के आसानी से गले में उतरती भी नहीं है। दुनिया के सवाल, क्या उनको नहीं समझता? क्या इतने बड़े बड़े उलमा को नहीं समझता? हमारे बाप दादा बेवकूफ थे, फला थे, ढेमा थे। कुरान हदीस को छोड़कर हमारे सामने सब चीजें काबिले गौर है। कुरान हदीस को माने या इनकी माने? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, आपने कहा कि मेरे बाद जो जिंदा रहेगा वो अनकरीब इख्तिलाफ असर है, इख्तिलाफन कसीरा, बहुत इख्तिलाफ देखेगा। आपने ये बताया इख्तिलाफ देखेगा तो इख्तिलाफ का हल नहीं बताया क्या? बताया, हम नहीं मानना चाहते। जब इख्तिलाफ देखना तो क्या करना? सब मसलक के लोग ये हदीस मानते हैं, अपने अपने हिसाब से तशरीह करते हैं। फअलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीन मिन बादी, तुम पर लाजिम है कि मेरी सुन्नत और मेरे बाद मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को मजबूती से थामे रहो। मेरी सुन्नत यानी रसूल की, खुलफाए राशिदीन वाज़े है, अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी, हज़रत अली को उम्मत खुलफाए राशिदीन मानती है। अब अगर उनका भी अल्लाह के रसूल से इख्तलाफ हो जाए, बिलफर्ज कोई कौल उनके खिलाफ पड़ जाए, तो यह भी मुत्तफक अलैह अहले सुन्नत वल जमात चारों इमामों के नजदीक, तमाम अहलुल हदीस के नजदीक मुत्तफक अलैह बात है कि अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी, हज़रत अली, इनमें से किसी की बात सुन्नत रसूल के खिलाफ हो तो सुन्नत को लिया जाएगा, इनकी बात छोड़ दी जाएगी।
किताबों में लिखा हुआ है, और आप इनकी पकड़ोगे अल्लाह के नबी की बात छोड़ोगे तो गुमराह हो जाओगे। इनकी क्या, अबू बकर सिद्दीक उमर फारूक की क्या, अगर हजरत मूसा और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो पैगंबर थे उनकी बात के हवाले से आपने सुन्नत रसूल को अगर छोड़ दिया तो भी गुमराह हो जाएंगे, साफ हदीस मौजूद है। कितनी साफ बात है, इख्तिलाफ के खात्मे का नुस्खा कुरान ने कहा अल्लाह की तरफ पलटाओ और रसूल की तरफ। तुम्हारा किसी भी मामले में इख्तिलाफ हो, किसी भी चीज में, कुरान की आयत है ये, किसी भी चीज में तुम्हारा इख्तिलाफ हो तो उसका फैसला अल्लाह की तरफ है, मतलब कुरान से उसकी शरीयत से हुक्म का फैसला किया जाए उस इख्तिलाफ का। इसका एक मतलब तो ये हुआ कि कुरान और हदीस में हमारे इख्तिलाफात का हल है, अगर हल ना होता तो अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात का हुक्म ही ना देते कि कुरान और हदीस से अपना फैसला करो। वो कह रहे हैं कि अपना कोई भी इख्तिलाफ हो, मसलक का इख्तिलाफ, बिरादरी का इख्तिलाफ, विरासत का झगड़ा, जमात का झगड़ा, मस्जिद का झगड़ा, भाई भाई का, मियां बीवी का, किसी का भी झगड़ा, कुछ भी झगड़ा हो उसको अल्लाह की तरफ पलटाओ, रसूल की तरफ पलटाओ, मतलब कुरान और हदीस में इनका हल है। हम कहते हैं हल है ही नहीं, है, हम मानना नहीं चाहते। और ये हमारे लिए ये इख्तिलाफात मुसलमानों की हवा को उखाड़ने के लिए, इनको बेहैसियत बनाने के लिए, इसको इससे काट कर उससे इख्तिलाफ पैदा करके दुश्मन हमारा इस्तेमाल करता है। शयातीनुल इंस शयातीनुल जिन, यूरोप और अमेरिका की हुकूमतें हो, हिंदुस्तान की हो, हाँ मुख्तलिफ सियासी पार्टियां हो, मुसलमानों को बांटकर बेहैसियत बनाती है, और हम अपने ईमान को अपने जमीर को बेचते हैं। अभी आइए देखिए इलेक्शन होगा हमारे यहाँ, हाँ सारे इज्तिमाही मफादात दीन की और समाजी फहम किनारे होगी, हमारे बच्चे बीमार पड़ते हैं, हमारे घर शहरों में हमारे मोहल्ले में गंदगी होती है, रोड सड़क नहीं बनते हैं और सारे मसाइल हो, लेकिन हम 200 400 500 में वोट बेचेंगे। अब जो लोग वोट खरीद रहे हैं वो ईमानदारी से काम करेंगे, आप चिल्लाते रहिए 5 साल हमारे यहां ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा है, मुस्लिम इलाके में नहीं होता है, उस इलाके में हो रहा है, आपने अपनी हैसियत खराब की है। उनसे ज्यादा जो चुनकर जा रहे हैं खतरनाक अवाम है, जो ये पूछते हैं कि हम वोट देंगे तो कितने पैसे दोगे, अपने जमीर ईमान की कीमत लगा रहे हैं आप, ना कोई दीन के मामले में संजीदा है, ना इज्तिमाही मफादात दुनियावी एतबार से, तो कहां से फायदा मिलेगा। हम अपने तौर से चलना चाहते हैं और सोचते हैं कि सारे फवायद हिकमतें मसलहतें मिल जाए, नामुमकिन बात है, ऐसा नहीं होगा। अगर फसल अच्छी काटनी है तो उसके लिए बीज डालना होगा, उसकी निगरानी करनी होगी, निगहदाश्त करनी होगी, आप कुछ ना करें और सोचे फसल बहुत अच्छी है, नामुमकिन बात है, दुनियावी कानून भी ये नहीं कहता। जो मेहनत करेगा वो पाएगा फल, और जो दूसरे हैं मेहनत कर रहे हैं, जिनके बारे में हम रो रहे हैं कि कोर्ट में उनका चल रहा है, बाबरी मस्जिद के सिलसिले में आज गैर मुस्लिम दुनिया, किसान भी कह रहे हैं कि खुला खुला अन्याय, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऐसा फैसला हुआ है जो खुद कबूल कर रही है कि ना वहां मंदिर था, ना वो हिंदुओं की मिल्कियत थी, ना उसमें हिंदुओं का हक था, लेकिन जज्बात की बुनियाद पर फैसला उनके हक में दिया गया कि सरे जुल्म का फैसला सबसे आला अदालत से हो रहा है। हम बेबस हैं, बेहैसियत है, क्यों कोर्ट में उनकी, सीबीआई में उनकी पकड़, महकमों पर उनकी पकड़, ये ऐसे ही हो गया। आप और हम जिस तरह घर में बैठ के प्लानिंग करते हैं, होटल में बैठ के तबसेरे करते हैं, इसकी उसकी टांग खींचते हैं, अपने आप को कमजोर बनाते हैं और फिर उम्मीद करते हैं कि हमको अल्लाह की रहमत मिलेगी, मदद मिलेगी, नामुमकिन बात है। हम अपने पैर हाथ काट रहे हैं खुद ही और उम्मीद रखते हैं कि ताकत रहेगी। सोचिए, गौर कीजिए, जिन लोगों का रोना रो रहे हैं ना, 70 साल 100 साल उससे ज्यादा से मेहनत कर रहे हैं, वो लोग कुर्बानी दे रहे हैं, उनके बड़ों का उनकी गुरु का जब फैसला हो जाता है तो कोई हटता नहीं है। आज कहीं भी इलेक्शन हो रहा है, लोगों का तज्जिया है, लोग कर रहे हैं कि 30 से 35-36% में बीजेपी हर जगह फतह पा रही है, क्यों, बाकी लोगों को जो वोट पड़ते हैं 68% 60% से ऊपर वो कई लोगों में बटते हैं, उनका वोट फिक्स है, मुतय्यन है, जो जहन साजी उन्होंने की है, जिन पर मेहनत की है, वो उनके लिए पक्के, कुछ भी हालात हो जाए अपनी पार्टी को नहीं छोड़ेंगे। हमारे यहां कुछ भी हालात हो जाए अपने लोगों के साथ नहीं देंगे, ये मामला है।
मामूली मामूली चीज में। उनको भी ये यकीन है कि मुसलमानों से कोई टेंशन नहीं है, इनको तोड़ देना, इनको काट देना, इनको खरीद देना, इनको बांट देना आसान काम है। और हम बिकते हैं, हर शख्स थोड़े से पैसे लेकर उनके बुनियाद पर इलेक्शन में खड़ा हो जाता है। ये मैं इलेक्शन की मिसाल इसलिए दे रहा हूं कि इसको सब लोग समझते हैं, देखते हैं, तफसीरें करते हैं, वरना दीन के मामले में इसमें तो और भी बेहिसी है हमारी। हम ये समझते हैं जमात के ताल्लुक से हमारी कोई जिम्मेदारी है ही नहीं, किसी का झगड़ा हो रहा है तो जाति झगड़ा हो रहा है, दो का इख्तिलाफ हो रहा है तो हमको कोई लेना देना नहीं, क्यों झंझट में पड़े, जमात तो उनके बात भी है, हमारा क्या। तबसेरा हम करेंगे, अगर कोई काम होता है, कोई तकरीर होती है, कोई बात होती है, उसने गलत किया, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था, अरे वो तो ऐसा है, इसमें हमको मजा आता है, उसमें हम बयान करते हैं, लोगों के सामने सिर्फ तबसेरे करते हैं, उसमें हम बहुत काबिल भी हैं, किसकी क्या गलती है जाने बगैर तबसेरा कर लेंगे। हकायक मालूम नहीं है, दोनों तरफ की जरूरत मालूम नहीं है, इज्तिमाई क्या नुकसान हो रहा है उसका तो एहसास ही नहीं है कौम को। हमारी जमात में सबसे ज्यादा दानिश्वर मुसलमान अपने बैठ कर तबसेरा करेंगे। जैसे कारोबार का हाल है ना, आप किसी मालेगांव शहर में बैठे किसी सेठ से, किसी कारोबारी से पूछिए तो वो बड़ी इल्म दानिश की बातें करेगा, इत्तेहाद इत्तेफाक के फवायद बताएगा, कैसे कारोबार में कहां खामी है ये भी बताएगा, क्या उसका हाल है ये भी बताएगा, लेकिन साहब मुंतशिर कोई नतीजा नहीं। यही हाल हर मामले में, दीन में, जमात में, सियासत में, इक्तिसादियात में, हर जगह यही मामला है। क्यों? सबसे बड़ी बुनियाद तो अकीदा ही दुरुस्त नहीं है, अल्लाह का डर नहीं है, आखिरत को तरजीह नहीं है, इसलिए सब जात के बंदे बने हुए हैं, मेरा फायदा हो, मेरी औलाद का फायदा हो। वही औलाद जो बड़ी होगी आपको घर से निकाल देगी, क्योंकि आप उसको भी दीन सिखा नहीं रहे, जब आप खुद नहीं जानते तो वो क्या सीखेगा, तो भी दुनिया का बंदा है। आप अपने बहनों और बड़ों का हिस्सा मारते हैं, किसी से बेईमानी से माल कमाते हैं, उसको हराम लुकमा खिलाते हैं, तो न वो आपकी इज्जत करता है, न फिर भाई भाई का हक देने के, आपकी अगली नस्ल में भी इख्तलाफ होगा। आपने दूसरे का हिस्सा मारा है, आपका एक बेटा दूसरा अपने भाई का, अपने बहन का हिस्सा मारेगा, सिलसिला चल रहा है, बात फैल गई। मैं आज बड़े इख्तिसार के साथ कुछ खास बातें पेश करना चाहता था। मसला यह है कि यह बात फैली कि इस मौजू के सिलसिले में हमारी बेहिसी बहुत ज्यादा बढ़ गई है, मुसलमानों पर कैसे खतरात मंडला रहे हैं हमको एहसास नहीं है। ये अल्लाह का करम है कि बास कौमों से इख्तलाफ हो जाता है, जैसे अभी कुछ लोगों का मामला चल पड़ा तो थोड़ा सा लोगों की समझ में आ रहा है, बयान आ रहे हैं कि किसानों की तहरीक के तनाजुर CAA NRC के सिलसिले में, हाँ, और मुसलमानों के ताल्लुक से जो मस्जिद का और दूसरे फैसले हुए उस सिलसिले में कुछ लोग गैर मुस्लिम एतराफ कर रहे हैं कि उनके साथ जुल्म हुआ, वरना सूरत हाल फलस्तीन शाम में जिस तरह हो रही है ना, कि आप अपने घर में नहीं रहेंगे, आपके बच्चे खाने पीने के लिए एक घूंट दूध के लिए तरस जाएंगे, घर से बाहर निकलेंगे तो गोलियां और बम आपका इस्तकबाल कर सकती हैं, दुनिया सिर्फ बयानबाजी करेगी इसलिए कि आप और हम मुसलमान हैं। अगर हमारे आपको मदद करनी है तो पहले अपने खुद की मदद करें, खुद की मदद करनी है तो अल्लाह से रिश्ता और नाता जोड़े, अल्लाह से रिश्ता और नाता जुड़ेगा तो हम दीन को, आखिरत को, दीनी तालीमात को तरजीह देंगे, जाती मफाद को कुर्बान करके इत्तेहाद इत्तेफाक की तरफ जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और शरीयत इस्लामिया ने जहां यह बताया कि इत्तेहाद इत्तेफाक के अंदर सारे फायदे और कुव्वतें हैं, वहां यह भी बताया कि इख्तलाफ के सारे नुकसान हैं, लेकिन यह भी बताया कि इख्तलाफ होगा और किस सतह का इख्तलाफ है जो मुसलमानों में नहीं है या दुनिया में नहीं है। मसलक और दीन का इख्तलाफ, बिरादरी का इख्तलाफ, इलाके का इख्तलाफ, जबान का इख्तलाफ, घरों में मुख्तलिफ मसाइल और लेन देन का इख्तलाफ, कारोबार में इख्तलाफ, कर्ज का लेन देन हो रहा है वहां किसी मामले में जो है वसूली और अदायगी के सिलसिले में इख्तलाफ, झगड़ा, ऐसे बहुत से झगड़े हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने जहां ये बताया कि इन इख्तलाफात का हल कुरान और हदीस में है, वहीं ये तालीम दी जिसको मैंने पिछले हफ्ते पेश किया था और जिसकी यहां पेश करने की, आम करने की, बार बार दोहराने की जरूरत है इसकी तफसीलात को, कि मुसलमानों के दरमियान ऐसे लोग, ऐसे अफराद और गुरोह होना चाहिए, बाकुवत गुरोह, जो इख्तलाफात अगर हो जाएं तो मुसलमानों के दरमियान सुलह कराने की कोशिश करें। मैंने बहुत सी दलीलें दी कि कुरान हदीस आप उठाएं, सुलह कराने, मुफाहमत कराने की कितनी फजीलत बयान की गई है। सुनन की रिवायत मैंने पेश की थी और यहां भी मुख्तलिफ मौजूआत के तहत आ चुकी,
कि नमाज आप नफली नमाज पढ़ें, नफली रोजा रखें, सदका और खैरात करें। कुछ लोग हैं ना फजाइल में लगे रहते हैं, तस्बीह बयान करें। अल्लाह के रसूल ने कहा कि इस इन चीजों से नमाज रोजा हज ये जो नफली हैं, फर्ज की बात नहीं, हाँ सदका खैरात यहां तक के अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर से भी ज्यादा फजीलत वाली बात क्या मैं तुम्हें ना बताऊं। सहाबा ने कहा क्यों नहीं जरूर। तो आपने कहा इस्लाह ज़ातिल बैन, सलाह ज़ातिल बैन कि लोगों के दरमियान के इख्तिलाफात की इस्लाह करना। इसलिए आगे आपने बाज रिवायतों में कुछ हदीसों में यह है, बाज में इजाफा है बाज में नहीं है, कि मुसलमानों के दरमियान फसाद फैलाना यह हालिका है, मूंड देने वाली है। अल्लाह के रसूल ने उसमें वजाहत की कि मैं ये नहीं कहता कि बालों को मूंड देने वाली, बल्कि ये कहता हूं कि ये दीन को मूंड देने वाली है, दीन का खात्मा कर देने वाली है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि लैसल कज़्ज़ाब अल्लज़ी युस्लिहु बैनन नास फयन्मी खैरन। हाँ, कि बुखारी की हदीस है, ये बुखारी और दूसरी किताबों में भी, कि वो शख्स झूठा नहीं है, वो शख्स झूठा नहीं है जो लोगों के दरमियान इस्लाह करता है। झूठ कबीरा गुनाहों में से है, झूठ के मुख्तलिफ किस्में हैं। एक झूठ शिर्क और कुफ्र वाला है, वो तो सबसे बड़ा है। एक झूठ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह की तरफ निस्बत करके कोई बात कहना कि ये हलाल है ये हराम है, ये भी सबसे बड़ा झूठ है। एक झूठ ये है कि कोई गैर नबी कहे कि मैं नबी हूं, एक झूठ ये है कि नबी को कहे कि मैं नबी नहीं मानता, ये सबसे बड़े झूठ है। फिर उससे कम दर्जे के झूठ, अलग अलग दर्जे के मामलात में किसी के केस और मुकदमे में आप झूठी, मुकदमे में आप झूठी गवाही दे शहादत ज़ूर, ये भी कबीरा गुनाहों में भी कबीरा है शिर्क के बाद। एक आम मामलात में झूठ है। तो झूठ जितनी भी किस्मों का, यहां तक कि आप मजाक के लिए भी झूठ बोलते हैं तो इस पर भी वैल की तालीम है। हसन दर्जे की रिवायत है कि उस शख्स के लिए वैल है जो लोगों को हंसाने के लिए झूठ बोलता है। लेकिन तीन मकामात पर सही मुस्लिम मुस्तद अहमद वगैरह की रिवायतों में है कि झूठ नहीं जायज है, मगर तीन मकामात पर। एक मुसलमानों के दरमियान सुलह और इस्लाह करने के लिए, एक जंग के मामले में, एक शौहर बीवी को या बीवी शौहर को आपसी मामलात में अच्छाई पैदा करने। अगर तीनों पर गौर करें तो तीनों में मुसलमानों के इज्तिमाई फायदे और नुकसान से बचाव का पहलू है। इससे सुलह कराने की अहमियत मालूम होती है कि झूठ जो इंतहाई नापसंदीदा है, बुरी बात है, हराम है, उसकी इजाजत है। ये जो हदीस मैंने बुखारी की पढ़ी पहले कि वो शख्स झूठा नहीं है जो दो मुसलमानों के दरमियान सुलह कराने के लिए चुगली करता है, झूठी चुगली। एक आदमी ने आपका आपका और किसी आदमी का इख्तिलाफ है तो दूसरे को जाके कहता है कि वो तो तुम्हारी तारीफ करता है, कहा नहीं है उसने, लेकिन वो कह रहा है झूठी बात अच्छी अच्छाई के लिए, ताकि दोनों का दिल एक दूसरे के लिए नरम पड़े और मुलाकात एक दूसरे से मिल ले। झूठ को अल्लाह के रसूल सरन फरमाया एक दूसरी हदीस के सबसे बेहतरीन सदका, जो पहली वाली अबू दर्दा की हदीस मैंने सुनाई ना कि नमाज रोजे से ज्यादा बेहतर है, दूसरी आम हदीस है कि अफजल सदका इस्लाह बैनन नास, अल इस्लाह बैनन नास, कि सबसे बेहतरीन सदका है लोगों के दरमियान इस्लाह कर देना। यहां झूठ बुरा इजाजत ही नहीं है, बल्कि झूठ काबिले तारीफ है कि दो लोगों को मिलाने के लिए आप झूठ बोले। अबीसा बिन मुखारिक रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत मैंने पेश की थी, सही मुस्लिम और दूसरी हदीस की किताबों में है, पिछले हफ्ते में। मैं उसका एक हिस्सा पेश कर दूं। उन्होंने आकर कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने एक जमानत और जिम्मेदारी ली थी, उस सिलसिले में मुझे अदायगी चाहिए, इस सिलसिले में मैं सवाल करने आया हूं। आपने कहा कि आप खैरो अकिम हत्ता तातियना सदकतु, तुम यहां रुको यहां तक के हमारे पास सदके की रकम आ जाए। सदके की रकम, ये तहम्मला तहम्मल तो हमालतन, मैंने जमानत ली है, इसकी तशरीह की लोगों ने और आगे हदीस में अल्लाह के रसूल ने भी बयान किया, तो उसमें भी वजाहत यह है कि अगर कोई शख्स दो लोगों के दरमियान झगड़ा हो गया, फर्ज कीजिए कि एक ने एक से कर्ज लिया था, देने वाला मांग रहा है और लेने वाला जो है दे नहीं पा रहा है, दोनों में झगड़ा हो गया। अब तीसरा एक आदमी आता है, कहा क्या बात है, ऐसी ऐसी बात है, कहा ठीक है तुम्हारे कर्ज की जिम्मेदारी मैं लेता हूं, इतने दिन पर यह अदा कर देगा, नहीं दिया तो मैं दूंगा। इसी तरह मुस्लिम हुकूमत में किसी की दियत हो, किसी का और कोई हक हो, एक शख्स को देना है और एक को लेना है, ऐसी कुछ बातों पर कोई झगड़ा हो जाए, किसी की अदायगी हो, आपका एक्सीडेंट हो गया,
किसी का जानवर आपसे मर गया, अब पैसे नहीं है, वो मांग रहा है, हॉस्पिटल में इलाज कर रहा है, वो देना है, आप नहीं दे पा रहे हैं, तो एक तीसरा आदमी खड़ा होता है कि मैं देने के लिए तैयार हूं, आप इतनी मोहलत दे दीजिए या इस तरह कीजिए। जिम्मेदारी और जमानत ले रही, क्यों ली थी जिम्मेदारी और जमानत? ताकि इन दो मुसलमान ग्रोहों या अफराद के दरमियान इत्तेहाद और इस्लाह रहे, दोनों में जोड़ पैदा हो जाए, मैं बोझा उठा लेता हूं, दोनों मिल जाए। यही बात हज़रत कबीसा ने की और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर बताया, और बताया कि इस बुनियाद पर मेरे ऊपर वाजिबुल अदा, मैं मकरूज हो गया। हाँ, इमाम बहकी वगैरह तशरी में कहते हैं कि अगर से आदमी मालदार हो और किसी की जमानत ले ली हो झगड़ा मिटाने के लिए मुसलमानों में इस्लाह के मकसद से, तो इस हदीस की रोशनी में अल्लाह के रसूल ने आगे फरमाया कि या कबीसा, अरे कबीसा सुनो, सवाल करना, हाथ फैलाना सिर्फ तीन आदमी के लिए हलाल है, तीन में से एक मामले के लिए जायज और हलाल है। उसमें से एक यह है कि रजुलुन तहम्मला हमालतन, कि एक ऐसा आदमी जिसने किसी का बोझ अपने सर लिया, यानी किसी की गारंटी जमानत ले ली बीच में पड़कर, तो अब उसके लिए फतहिल्लु लहुल मसअला, तो उसके लिए सवाल करना हलाल है। हत्ता युसीबहा, यहां तक के लोगों से पैसा इकट्ठा करके, चंदा जमा करके, भीख मांग के कह लीजिए, लोगों से मांग कर वो उस इतनी रकम जमा कर ले जिससे वो वाजिबुल अदा रकम पूरी हो जाए, तब उसको रुक जाना होगा, यानी जब तक वो जमानत का पैसा अदा नहीं कर सकता उस वक्त तक उतना पैसा उसको लोगों से लेना जायज है। दूसरा, किसी दो और तीन, दूसरा और तीसरे नंबर में सरसरी जिक्र कर दूं कि किसी कोई मुसीबत आई, मुसलमान का माल हलाक हो गया, खत्म हो गया, उसके लिए भी सवाल करना जायज है, यहां तक के इतना उसे हासिल हो जाए कि उसकी जिंदगी की गाड़ी ठीक ठाक चल सके बाइज्जत तरीके से। तीसरी शक्ल कि कोई आदमी फाके का शिकार हो जाए। हाँ, अल्लाह के रसूल ने कहा कबीसा, किसी आदमी को फाका लाहिक हो जाए और उसके कौम कबीले के पड़ोस के तीन लोग, तीन अच्छे लोग ये गवाही दे कि हाँ वो फाके से है, तो उसके लिए भी सवाल करना, भीख मांगना, हाथ फैलाना जायज है। आखिरी जुमला जो आपने फरमाया, मुसलमानों में इस पर भी काम करने की जरूरत है कि ऐ कबीसा, ये तीन शक्लें हैं इंसान के मांगने के हलाल होने की, इसके अलावा जो सवाल करता है तो वो हराम खाता है। आज हमारे यहां भीख मांगने वाले, गदागरी करने वाले गली गली घूम रहे हैं, मुसलमानों को फिक्र नहीं है इसकी, इससे किसी कौम के किसी लोगों को शर्मिंदगी बेइज्जती महसूस नहीं होती, बल्कि यहां तो बिरादरी की बुनियाद पर कुछ लोग कहते हैं कि हमारा हक है कि भीख मांगे, कोई दीन वीन नहीं है ये, और ये जहालत है मुसलमानों में। गदागरी का इलाज भी अपने समाज से करना चाहिए। बास गैर मुस्लिमों के यहां इज्तिमाई निजाम सिखों के यहां इतना मजबूत है कि आपको कोई भिखारी नजर नहीं आएगा। अब आप जब कहेंगे किसी मुसलमान लीडर से, बड़े से छोटे से, कि भिखारियों को कुछ रोजगार लगा दिया जाए, कुछ काम पे लगा दिया जाए, मजदूरी नौकरी सिखाई जाए, तो हमारे उनसे मेहनत करने से पहले यही फतवा मिलेगा, अरे कोई फायदा नहीं है, जिनकी आदत है वो मांगेंगे, कोई फायदा नहीं है, जो काफिर है काफिर रहेंगे, कोई फायदा नहीं है, जो गुनहगार है गुनहगार रहेंगे, जो जेना जानी है जेना रहेगा, जो चोर है चोर। तो इस्लाह की कोशिशें, तकरीरें, खिताबात, जुमा के खुतबे बंद कर दिए जाए, कोई फायदा नहीं है। कोई फायदा क्यों नहीं है? अगर आप मेहनत करते हैं, सामने वाला माने या ना माने, इस्लाम कबूल करे या ना करे, आपको अजर मिलेगा, आप अपना हक अदा कर चुके। आपने हक अदा नहीं किया तो अल्लाह सवाल जरूर करेगा। हमारे यहां यह भी बेहिसी पाई जाती है, मसले को मसला समझा ही नहीं जाता, जानवरों की तरह अपनी जिंदगी गुजारना हम जो है उस पर इख्तिनात किए हुए। तो ये एक शक्ल मैंने सदका मैंने बताया इस्लाह की क्या अहमियत है। झूठ बोलना हराम है, लेकिन इस्लाह के लिए झूठ बोलना जायज है, इस्लाह के लिए मकसद सही हो। झूठ बोलना, सवाल करना, भीख मांगना नाजायज है, लेकिन दो मुसलमानों में सुलह कराने के लिए आप कोई बोझा लेते हैं और उसके लिए हाथ फैलाते हैं तो जायज है। इतनी अहमियत है इसकी। अगर इसकी अहमियत बताने वाली हदीस, नुसूस, रिवायात, कुरान की आयतों को मैं पेश करूं तो बहुत लंबी चौड़ी गुफ्तगू हो जाएगी। यहां सिर्फ ये एक पेश किया जाए कि सुलह, सुलह को अहले इल्म ने कहा कि एक सुलह जायज है, एक नाजायज है। जायज सुलह की पांच किस्में बयान की है। हाँ, एक तो हराम वाली शक्ल बाद में बात करते हैं, जायज वाली शक्ल पांच किस्म की है। एक ये कि मुसलमानों और अहले हर्ब जिनसे जंग है गैर मुस्लिमों के दरमियान सुलह करना, तफसील में मैं नहीं जाऊंगा। जैसे सुलह हुदैबिया के मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफारे मक्का से सुलह की, वहां सुलह हो रही है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जब लिखा जा रहा है मोहम्मद रसूलुल्लाह,
तो मक्का के नुमाइंदों ने कहा कि अगर हम रसूलुल्लाह आपको मान लेते तो हमारा और आपका झगड़ा ही क्या होता, इसलिए रसूलुल्लाह मत लिखो। हजरत अली लिख रहे थे, कहा अल्लाह के रसूल ने कहा ठीक है रसूलुल्लाह मिटा दो, तो हजरत अली ने कहा मैं नहीं मिटाऊंगा। नबी करीम ने पूछा कहां है आप, पढ़ना नहीं जानते थे, कहां लिखा हुआ है, आपने अपने हाथ से मिटाया। और फिर सुलह हुई। इससे इस्तिम्बात किया लोगों ने, इमाम बुखारी ने यह हदीस जब नकल की वाकया तो उन्वान कायम किया कि मुसलमान मुशरिकीन के साथ सुलह और इस्लाह का बयान का बाब, बाबो सुलह माल मुशरिकीन इस तरह का जुमला लगाया, मुशरिकीन के साथ सुलह, यानी अगर मुसलमानों की मसलहत हो, इज्तिमाई फायदे का तकाजा और जरूरत हो तो मुशरिकीन के साथ भी सुलह की जाएगी। आज हमारे यहां करना पड़ती है, लोग फतवा दे देते हैं। सुलह करना अलग है, सौदा करना अलग है। कुछ लोग सुलह करते हैं, कुछ लोग सौदा करते हैं। सौदा करना कौम को बेचना है। हाँ, हमारे यहां लोग सौदे करते हैं, मैं अभी उसकी मिसालें दूं तो तलखी पैदा होगी। उसके बाद दूसरी सुलह की एक किस्म है, हाँ, अस्सुल्हु बैनल मुस्लिमीन व अहलिल हर्ब, दूसरा सुल्हु बैनल अहलिल अदल व अहलिल बगिय मिनल मुस्लिमीन, मुसलमानों में जो अदल वाले और जो जुल्म वाले हैं, जो इंसाफ पर कायम है यानी सच्चाई पर, सही पर, हक पर। मुसलमान गुरोहों में इख्तलाफ हो गया, एक ग्रुप ये है एक ग्रुप ये है, तो अब दोनों में सुलह कराई है। तो कैसे सुलह कराया जाएगा, कुरान ने इसका तरीका बताया, इन ताइफतान मिनल मुमिनीन इक्ततलू फअस्लिहु बैनहुमा, अगर मुसलमानों का के दो गुरोहों में इख्तलाफ हो जाए तो उन दोनों के दरमियान सुलह करा दो। हाँ, दोनों के दरमियान मेल मिलाप कराओ, ये हुक्म है, अल्लाह का हुक्म है, रसूल का हुक्म है, रसूलुल्लाह सल्लम की तालीमात है। मैंने गुज़िश्ता हफ्ता कुछ मिसालें पेश की, और भी कुछ मिसालें आपकी सीरत में आप देखेंगे कि मुसलमानों में कहीं भी इख्तिलाफ होता था। बुखारी की रिवायत में अहले कुबा के अंदर इख्तिलाफ हो गया, इतना हो गया कि एक दूसरे पर पत्थर संगबारी करने लगे, पत्थर मारने लगे। रसूलुल्लाह सल्लम को पता चला तो कहा इधबो बिना नुसरह बैनहु, कि चलो हम उनके दरमियान सुलह कराएं। बुखारी की रिवायत है, बनी आमर बिन औफ के दरमियान इख्तलाफ हुआ, अल्लाह के रसूल को खबर मिली, आप इस्लाह के लिए गए। अब्दुल्ला जुबैर बिन अवाम आपके फूफीजाद भाई और एक अंसारी साहबी के दरमियान खेत के पानी के सिलसिले में इख्तलाफ हुआ, आपने पहले मरतबा में जो फैसला किया सुलह की बुनियाद पर कि जुबैर अपना पानी लेकर उनके लिए छोड़ दो, जबकि हक सिर्फ जुबैर का था। जब उसने कहा कि आपके रिश्तेदार हैं इसलिए आप ऐसा फैसला करें, तब आपने नाराज होकर सही इंसाफ वाला कहा कि इस पर जुबैर का हक है, कि सही फैसला तो यह है, मैंने सुलह के लिए यह किया, उनका हक नहीं था लेकिन इसलिए देना चाहा कि मुसलमानों में इख्तलाफ ना हो, नरमी बरती जाए। दो मुसलमानों के दरमियान इख्तलाफ हुआ, काब ने कहा कि मैं पूरा पूरा कर्ज लूंगा, उसने थोड़ा मोहलत या वक्त चाहा, झगड़ा हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लम तशरीफ लाकर कहा, काब को इशारा किया, इशारा करके कि अपना कर्ज आधा कम कर दो, उन्होंने कहा मैं आधा कम करता हूं, और फिर उससे कहा कि अब तुम उसको आधा कर दो। ये सुलह का तरीका, यहां जुल्म नहीं किया रसूलुल्लाह सल्लम ने, उसमें तकसीब की नेकी पर उभारा उस शख्स को जिसे लेना था, और जिसे देना था उसको लिए नरमी का की सूरत पैदा की ताकि वो भी मान जाए और झगड़ा खत्म हो। एक शख्स ने कहा, दो लोगों का झगड़ा हो रहा था, एक ने कहा कि अल्लाह की कसम, एक सहाबी कह रहे थे कि मैं जरा तंगी में हूं, आपको जो हक मुझे देना है उसमें कुछ कमी कर दो, नरमी बरतो। तो उसने कहा वल्लाह ला अफालु, अल्लाह की कसम मैं ऐसा नहीं करूंगा। नबी करीम सल्लम ने घर से निकलकर पूछा कि कौन है अल्लाह पर कसम खा के ये कह रहा है कि मैं नेकी का काम नहीं करूंगा, कसम खा के ये कह रहा है नेकी नहीं करूंगा, अल्लाह के रसूल मैंने किया, अब आप जब कह रहे हैं तो ये जो चाहे मैं इसके लिए तैयार हूं, ये जितना कम करना चाहे कम करे, मैं नरमी के लिए तैयार हूं। फौरन वो मान भी जाते थे अल्लाह और उसके रसूल का फैसला। ऐसे और भी कई मैंने तो पिछले हफ्ते पेश की थी, अल्लाह ताला ने ये भी कहा ला खैर फी कसीर मिन नजवाहुम इल्ला मन अमरा बिसदकतिन औ मारूफिन औ इस्लाहिन बैनन्नास, के लोगों में उनके नजवा में लोग जो अगर अलग से सरगोशी करते हैं, कानाफूसी करते हैं, इसमें कोई खैर नहीं है सिवाय उन लोगों के जो सदके का हुक्म देवे, लोगों के दरमियान इस्लाह का काम करे, या फिर या मारूफ का काम करे, सदका देवे मारूफ करे या लोगों के दरमियान इस्लाह। इसकी तशरीह काफी जबरदस्त है,
हाँ, अल्लाह तबारक व तआला ने यहां मारूफ का जो लफ्ज इस्तेमाल किया उसमें सदका भी आ जाता है और लोगों के दरमियान इस्लाह का मामला भी आ जाता है। उलमा ने कहा कि मारूफ कहने के बावजूद सदके का भी जिक्र करना और फिर लोगों के दरमियान इस्लाह का भी जिक्र करना इनकी अहमियत को उजागर करता है कि इसमें कितनी अहमियत की बात है कि नेकी का जिक्र किया तो आमतौर से सारी नेकियां उसमें आ गई, अब उसमें बतौर खास इसका जिक्र किया जा रहा है, मतलब ये एक खुसूसी अहमियत रखती है। आगे इसी आयत में कहा कि जो शख्स सुमैया फल दाल का इब्तिगा मरदातिल्लाह फसौफा नूती है अजरन अजीमा, जो शख्स ये चीज लोगों के दरमियान सुलह कराने वाला काम अल्लाह की खुशनूदी को चाहते हुए करेगा हम उसे अजर अजीम से नवाजेंगे। अल्लामा इब्ने रजब हम्बली और दूसरे उलमा ने कहा कि इस आयत से यह मालूम होता है कि अगर कोई शख्स अल्लाह तबारक व तआला की खुशनूदी ना चाहते हुए भी ये काम करे तो वह भी काबिल तारीफ है, कुरान कह रहा है, और अगर अल्लाह की खुशनूदी चाह रहा है तो बहुत अजर मिलेगा। अल्लाह की खुशनुदी नीयत में नहीं है तब भी लोगों में सुलह कराना नेकी का काम है। यहां वक्त ज्यादा हो रहा है, अभी और भी इस्लाह और सुलह से मुतालिक और भी कुछ नुसूस उसकी अहमियत को उजागर करने वाली हैं, उसे ना फेरते हुए मैं इस सिलसिले की ज्यादा अहम बात को पेश करना चाहता हूं। इसमें जो तीसरी किस्म है मियां बीवी के दरमियान झगड़ा हो जाए तो उसके सिलसिले में सुलह कराना, इस पर अल्लाह तबारक व तआला का कौल ये दलालत करता है वइन खिफ्तुम शिक्काका बैनहुमा फबअसू हकमन मिन अहलिही व हकमन मिन अहलिहा, अगर मियां बीवी के दरमियान इख्तिलाफ का तुम्हें डर हो के तोड़ हो जाएगा तो इस घर से एक हकम उस घर से एक फैसल हकम इख्तियार किया जाए। हाँ, अगर वो इस्लाह चाहते हैं तो दोनों के दरमियान मुआफ़क़त पैदा कर देगा अल्लाह ताला, मुआफ़क़त की शक्ल निकाल देगा और वो मुआफ़क़त कर देंगे। ये पंच हजरात अब्दुर्रहमान बिन नासिर असादी इस आयत की तशरीह में करते हैं कि मियाँ बीवी का झगड़ा हो तो दोनों के रिश्ते को बचाने के लिए सुलह करने के लिए हकम मुकर्रर होना चाहिए, और हकम को हकम बनाने का मतलब यह है कि दोनों फरीक उसकी बात माने। जरूरी नहीं है कि जो शौहर चाह रहा है जो बीवी चाह रहा है या दोनों के घर वाले चाह रहे हैं हकम वो फैसला। हमारे यहाँ लोग हकम बनाते हैं तो चाहते हैं कि मैं जैसा चाहता हूँ ये हकम वैसा करे, वरना फौरन पंच के मुखालिफ हो गए, ये फरीक की गलती है। अब्दुर्रहमान बिन नासिर सादी इस पे कहते हैं कि कुरान ने कहा उसको हकम, हकम का मतलब यह कि जो फैसला करेगा, तो अब जब फैसला आपने बनाया है तो उसका फैसला मानना पड़ेगा, मानना चाहिए, इल्ला ये कि वो जुल्म करे, कुरान हदीस की सराहतन मुखालफत करे, तो आप वहां उसको इहतजाज कर सकते हैं। तो मियां बीवी के दरमियान इसी तरह दो झगड़ा करने वालों के दरमियान शौहर और बीवी, बीवी से कहा कि शौहर से तुमको जुल्म ज्यादती का खौफ है तो तुम ऐसा करो, वहां भी सुलह की तरफ तरगीब दी, शौहर से भी यही कहा दूसरी आयत में तलाक हो जाने के बाद वल मुतल्लका तो यतरब्बसना बिअन्फुसहिन्ना वाली आयत में भी कहा कि अगर शौहर तलाक देने के बाद दोबारा लाना चाहता है तो अगर इस्लाह चाहता है तो वापस लाए। पिछले हफ्ते मैंने ये बयान किया है, बहुत अहम नुक्ता है, कुरान कह रहा है कि अगर इस्लाह का मकसद है तो बीवी को वापस लाए वरना छोड़ देवे तलाक दे देवे, अगर आप इस्लाह नहीं चाहते तो तलाक बेहतर है। और ये तलाक ये इख्तलाफ कितना पसंद है कि इबलीस जब रात में अपना अर्श बिछाता है अपने चेले छापड़ों से पूछता है आज किसने क्या किया, तो जिसकी जो कार्रवाई होती है कहा ठीक तुमने कोई खास नहीं किया, लेकिन जो शख्स कहता है कि मैंने इख्तलाफ पैदा किया यहां तक कि मियां बीवी के दरमियान तलाक हो गया तो कहा तू बड़ा बेहतरीन आदमी है, तू करीबा। और यही कुरान की आयत भी मैंने पढ़ा इन नमयुरीद शैतान अबुल अदावत शैतान ये चाहता है कि शराब और जुए के जरिए से तुम्हारे दरमियान अदावत दुश्मनी पैदा कर दे, कुरान कह रहा है शैतान ये चाहता है कि कोई इंसान इख्तलाफ गुनाह है, गुनाहों में कुछ गुनाह ऐसे हैं जिसमें इंसान को मजा आता है लज्जत मिलती है बज़ाहिर, और कुछ ऐसे होते हैं जिसमें मजा नहीं आता, झगड़ा इख्तलाफ लज्जत वाला गुनाह नहीं है, इसलिए कोई आदमी जानते हुए झगड़ा लड़ाई इख्तलाफ चाहता नहीं है। तो ये कौन चाहता, अल्लामा इब्ने तैमिया ने कहा इस आयत की तशरीह में कि देखिए अल्लाह कह रहा है कि शैतान चाहता है, कैसे चाहता है, शराब और जुए के जरिए से। इसमें एक और अहम पहलू बयान किया उन्होंने कि आदमी शराब पीना गुनाह है, जुआ खेलना गुनाह है, अगर एक आदमी शराब पीने लगे जुआ खेलने लगे तो शैतान के लिए यह काफी नहीं है, शैतान इतने पर बस नहीं करता बल्कि उस जुए बाजी और शराबखोरी को जरिया बना के मुसलमान और मुसलमान के दरमियान इख्तलाफ और दुश्मनी डालता है शैतान। इसका मतलब यह कि मुसलमानों से दुश्मनी और इख्तलाफ शराब और जुए से ज्यादा बड़ा गुनाह है। सोचिए, हम लोग मानते नहीं है, समझते नहीं है, शराब पीना कितनी बुरी बात है, नशा अफसोस की बात है। कल तक इस मामले में तो मुसलमानों को कहा जाता था कि मुसलमान नशा नहीं करता, आज हमारे यहां भी सुनते हैं कि घर घर नए नए किस्म के नशे लोग कर रहे हैं,
तो ये नशा भी शैतान के लिए काफी नहीं है, आगे बढ़कर इख्तलाफ पैदा करता है, निजा पैदा करता है। तो अल्लाह ताला ने मियां बीवी के दरमियान, इसी तरह माल के अलावा जो मामलात हों उसमें झगड़ा हो जाए, तो अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ आयात और अहादीस में इत्तेफाक पैदा करने की कोशिश का हुक्म दिया। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने माल के सिलसिले में भी कहा, पांचवी शक्ल ये कि माल में दो झगड़ा करने वालों के सिलसिले में इत्तेहाद पैदा किया जाए, विरासत का झगड़ा हो, लेन देन का हो, कर्ज का मामला हो, माल गनीमत का। सूरह अनफाल के आगाज में अल्लाह तआला ने कहा, जब सहाबा का इख्तलाफ हुआ माल गनीमत के बारे में, तो अल्लाह ने कहा कि अल्लाह से डरते रहो, वह असलहु ज़ात बैनकुम, और अपने आपस के मामला को दुरुस्त करो और अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करते रहो। ये मुख्तलिफ शक्लें बयान की गई। मैं यहां अहम बात जो पेश करना चाहता हूं इस मौजू में, मौजू से मुतालिक जिस पहलू को लोग नजरअंदाज कर देते हैं वो ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलुल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने जो सुलह का हुक्म दिया तो उसका तरीका भी बताया। आज हमारे यहां पंच पाए जाते हैं, कुछ लोग दुनियावी एतबार से, कुछ लोग दीनी बुनियाद पर सुलह कराने की बज़ाहिर कोशिश करते हैं, लेकिन जिस तरह मैंने अभी ज़िमनन जिक्र किया कि फरीक ये चाहता है कि हकम पंच काजी हमारे तरफ से बोले, हमारे एतबार से बोले, वो उसको जाके लंबी चौड़ी तकरीर करता है, पांच मिनट की बात एक घंटे में बोलता है, ऐसा हुआ था, वैसा हुआ था, फला सन में ये हुआ था, फिर उस वक्त ये हुआ था, फिर उस वक्त ये हुआ था, कोई बीच में पंच पड़ जाए तो सजा भुगतता है वो। और ये लंबी चौड़ी बात करके फरीक को ये महसूस होता है कि मैं इतनी लंबी करूंगा तो ये मेरी तरफ से बोलने लगेगा, हक पर हो या ना हो, ऐसी कोशिश होती है। तो एक तरफ तो उसकी ज्यादती है या गलत ख्वाहिश, दूसरी तरफ फैसला करने वालों के सिलसिले में कुरान और हदीस की हिदायत। मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं रह गया, एक आयत और एक हदीस सिर्फ पेश करता हूं। कुरान की ये जो आयत अभी हमने पढ़ी कि अगर मुसलमानों के दो गुरोहों में इख्तलाफ हो जाए तो उनके दरमियान सुलह कर लो, कर दो। फइम बगत इख्दाहुमा अलल उखरा, अल्लाह ने आगे फरमाया कि अगर उनमें से एक दूसरे पर बगावत करे, ज्यादती करे, क्या है, फकातिलुल्लती तबगी हत्ता तफिया इला अमरिल्लाह, तो जो बगावत कर रही है, मानने को तैयार नहीं है, उसके साथ जंग करो। मुसलमान के दो गुरोह लड़ गए, दोनों में सुलह करने की कोशिश करो, अब जो बागी है उसको समझाओ, नहीं माने तो उसके खिलाफ जंग करो। अगर कोई शख्स सुलह नहीं कर रहा है इंसाफ के साथ तो उससे लड़ाई करना जायज हुक्म है कुरान का। हम लोग समझते हैं कि दूसरे के फटे में क्यों टांग डाले, ये तो उनका झगड़ा है, मुसलमानों का नुकसान पहुंच, जमात का जो तिया पाचा हो, हाँ नुकसान हो, हमको कोई लेना देना नहीं, जमात तो उनकी है ना, आपकी तो जमात है ही नहीं, जिनका झगड़ा हो रहा है जमात उनकी है, उनका हक मारा जा रहा है, आपको इससे भी गरज नहीं है कौन सही है कौन गलत, जो खबर सुन ली उल्टी सीधी मान लिया, जो झूठ फैला रहा है कबूल कर लिया, सब इस्लाम और इस्लामी तालीमात के खिलाफ हमारा अमल रवैया, इज्तिमाई रवैया। खास खास जगह पर हम मुसलमान है, अहलुल हदीस है, पूरे दीन को मानने वाले हैं ही नहीं, अच्छे अच्छे लोग नहीं मान रहे दीन को, उलमा को देख रहे हैं हम, अवाम की बात छोड़िए। तो जो बगावत कर रहा है उससे जंग करो, साथ मत दो, फोटो मत खिंचवाओ, उससे जंग करो, हत्ता तफिया इला अमरिल्लाह, यहां तक कि वो अल्लाह के हुक्म की तरफ पलट आए, लौट आए। फअस्लिहु बैनहुमा बिल अदल, ये जुमला याद रखने वाला है, हर पंच के घर पर जाके लिख दीजिए ये जुमला कुरान का, कि उन दोनों के दरमियान इंसाफ के साथ फैसला करो, अदल के साथ, मांडवली नहीं कि तू एक कदम पीछे हटा मैं एक कदम, पंचों का हमारे यहां खास जुमला है, बहू बेटी कमजोर है तो उसको दबाया जाता है, मजलूम है उसी को समझाया जाता है, हमारे यहां हमारी मस्जिद छीन ली गई, तोड़ दी गई, हाँ हम ही को कहा गया कि तुमको दूसरी जमीन दे देते हैं, ये दे दो मंदिर के लिए, ये फैसला नहीं है, इंसाफ नहीं है, मांडवली है, जालिमाना फैसला है, हमारे पंच भी यही कर रहे हैं। और मैं ये बार बार कहता हूं कि हमारे दरमियान में जो जुल्म ज्यादती हो रही है ताकतवर कमजोरों के साथ जो कर रहा है, झूठे इल्जाम लगाना, बदनाम करना, गीबत चुगली करना, उसको कमजोर करना, उसके खिलाफ साजिश करना, उसकी हिसारबंदी करना, यही सब हुकूमत मुसलमानों के साथ कर रही है। नाम आप मोदी का देवे, फला का देवे, ढिमा का दे, कोई भी आएगा, आपका अमल जैसा लगे, कुरान ने कहा है, हमारा ईमान है कि नहीं, ऐसे ही हम बाज जालिमों पर बाज जालिमों को मुसल्लत करते हैं उनके कारस्तानियों के नतीजे, हमारी कारस्तानी गलत है, कमजोरों पर जुल्म कर रहे हैं, हुकूक को मार रहे हैं,
इंसाफ नहीं कर रहे हैं तो हमारे ऊपर इंसाफ करने वाला आ ही नहीं सकता, सवाल ही नहीं है। कुरान गलत हो जाएगा अगर ऐसा होगा तो, कुरान तो सही है। तो हम जब जुल्म कर रहे हैं तो हमारे ऊपर भी जुल्म जालिम बैठेगा, और बैठे रोते रहो, चिल्लाते रहो, दुआ करते रहो, कुछ फर्क पड़ेगा नहीं। दुआएं कबूल हो, अल्लाह की रहमत और मदद मिले उसके लिए जरूरी है कि हम इस्लाह का काम करें। कैसे? बिल अदल। कुरान कह रहा है शर्त यह है कि इंसाफ के साथ, बाक्सितु, और इंसाफ करो। अल्लाह तबारक वाला इंसाफ करने वालों को पसंद करता है, इंसाफ करने वाले को अल्लाह तबारक वाला पसंद करता है। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया, ये जो सुलह जायज और नाजायज वाली बात है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस, यानी मैंने एक आयत और एक हदीस की बात कही थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाना है, अस्सुल्हु जायज़ुन बैनल मुस्लिमीन, कि सुलह मुसलमानों के दरमियान जायज है, सिवाय उस सुलह के जो किसी हलाल को हराम या हराम को हलाल बनाए। और मुसलमान, उसी हदीस का अगला टुकड़ा है, वल मुस्लिमून अला शुरूतहिम, मुसलमान अपनी शुरूत पर है, यानी अगर कोई रिवाज ताल्लुक चल रहा है, इस्लाम से टकराने वाला नहीं है तो वो चलेगा, सिवाय उस शर्त के जो किसी हलाल को हराम या हराम को हलाल कर दे। ये कुरान की जो आयत मैंने पेश की कि इंसाफ के साथ सुलह करवाई जाए, और ये शर्त वाली बात कि सुलह कौन सी जायज है, हर सुलह कराई जा सकती है, वो सुलह नहीं कराई जाएगी जिसमें हलाम हराम हलाल बने, हलाल, किसी का हक मारा जाए, किसी पर ज्यादती हो, किसी पर जुल्म हो, कुरान हदीस की मुखालफत, ऐसी सुलह नहीं कराई जाएगी, वो जायज नहीं है। इस हदीस का माना ये हुआ, और सही हदीस है, अल्लामा अलबानी वगैरह ने सही कहा। अब हमारे यहां जब पंच लोग कहते हैं कि ठीक है कुरान हदीस हमको नहीं मालूम, हम जो फैसला कर रहे हैं तुमको मानना पड़ेगा, ठीक है इमाम साहब का फतवा तो ये है, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि तुम थोड़ा ये कर लो, तुम थोड़ा वो कर लो, अगर फरीकैन की रजामंदी हो और हकदार कुछ हक में कमी करके अपनी बात को कि ठीक है मैं अपने हक में 1 लाख लेना था, 50,000 पे राजी हूं और सुलह कर रहा हूं, तो ये चल जाएगा, और खुश दिली से वो अगर कर रहा है, लेकिन आप उसको दबाव डालें। अब एक आदमी आता है, कहता है कि भाई आपको 1 लाख लिया था इन्होंने, अब दे नहीं रहा है, तो आप बोलते हैं, वो जो लेने वाला है कहता है मैं तो सुलह के लिए तैयार हूं। हमारे यहां कुछ लोग आते हैं ना, बोलते हैं अरे वो तो बोल रहा है मेरी कोई शर्त है ही नहीं, मैं मिलने को तैयार हूं। अब सामने जाते हैं तो वो बोलता है कि मेरा लाख लिया था, 50 तो दे दे वे, बोलता अरे ये तो शर्त लगा रहा है, तो जो मांग रहा है लोग उसको मुजरिम बोल रहे हैं, ये शर्त लगा रहा है, वो कह रहा है कि मुझे कोई भाई जब आप लाख रुपया खा के बैठे हो, जमात का हड़प करके बैठे हैं आप, इज्तिमाई फायदे के लिए चीजों को, मिल्कियत को आपने बदल दिया, तो आपसे उसकी इस्लाह की बात की जा रही है, उन चीजों की इस्लाह की बात की जा रही है जिससे जमात को, इज्तिमाईत को, लोगों को नुकसान पहुंच रहा है, तो ये इंसाफ की बात है या जुल्म की बात है? किसी को कुछ भी लगे कि मैं किसी को फला को बोल रहा हूं, हमारे समाज में जो हो रहा है उसी को बोला जाएगा ना, हर तरफ हो रहा है, घरों में हो रहा है, जमातों में हो रहा है, जगह जगह हो रहा है ये जुल्म, पर हम समझते हैं कि दोनों फरीक का झगड़ा है। इंसाफ की बात कीजिए, इंसाफ दिलवाइए, अगर आप चाहते हैं अल्लाह की रहमत आए तो यहां इंसाफ करना पड़ेगा, और अगर आप नहीं तैयार हैं तो इंतजार कीजिए, आपके और मेरे घर भी अजाब आएगा, पुलिस वाले हमारे घर में भी किसी को उठा के ले जाएंगे, किसी पर इल्जाम लगाएंगे, हमारा कारखाना जल सकता है, खराब हो सकता है, हमारे ऊपर पाबंदी लग सकती है, हमारे कारोबार पर ताला लग सकता है, अल्लाह तक कोई भी अजाब आ सकता है। जिस समाज में जुल्म किया जाए अल्लाह उस पर जालिम मुकर्रर करेगा, और हम पर जालिम मुकर्रर है, आंखें खोलने के लिए हम तैयार नहीं है। ये अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर दो लोगों में इख्तिलाफ हो तो इंसाफ के साथ, इस तरह नहीं। मैंने इशारा किया था पिछले हफ्ते के खुतबे में कि काजी 3 तरह के होते हैं, 2 जहन्नम में जाएंगे, 1 जन्नती होगा। जहन्नम में जाने वाला कौन? काजी। यहां पंच भी काजी है, जज भी काजी है, फैसला हकम जो भी होगा वो काजी है। अगर कोई शख्स हक को जानता है, दो फरीक के बारे में हक को जानता है और हक के खिलाफ फैसला कर रहा है, तो वो जालिम है, जहन्नम में जाएगा। सुलह की बहुत कीमत है। अल्लाह के रसूल बुखारी वगैरह की रिवायत है, अपने बेटे हसन बिन अली के बारे में कहा, अपने नवासे के बारे में, इन इब्नी हाजा सैयद, मेरा ये बेटा सरदार है। हाँ, अल्लाह के रसूल ने अपने बेटे के, अपने नवासे के बारे में कहा कि मेरा ये बेटा सरदार है, सैयद है। हाँ हाँ, सयसलुहु बैना फितैन अजीमतैन मिनल मुस्लिमीन औ कमा काल, कि ये अनकरीब मुसलमानों के 2 अजीम ग्रोहों के दरमियान सुलह कराएगा।
इसका मतलब हजरत हसन की सियादत सैयद होने की बुनियाद और वजह क्या बताई रसूल ने इसी हदीस में आगे, सैयद है क्यों सैयद है कि मुसलमानों के दो ग्रोह में सुलह कराएंगे, सुलह कराने वाला सैयद है, सरदार है, लीडर है, बड़ा है, उनकी फजीलत यह है कि उन्होंने सुलह कराई। हजरत अमीर मुआविया और अहले कूफा के दरमियान जो सुलह हुआ और आमुल जमाआ कहलाया, वाकई आप जानते हैं, तो इतनी बड़ी फजीलत है सुलह कराने की। लेकिन अगर सुलह कराने वाला हक जान के हक के खिलाफ करे फैसला तो अल्लाह के रसूल ने कहा जहन्नम में जाएगा, या वो सुलह कराने वाला या पंच जो हदी जो हक को जानता नहीं है और फैसला कर रहा है, जाहिल है और फैसला कर रहा है, वो भी जहन्नम में जाएगा। जन्नत में कौन जाएगा? तीसरा, जो हक को जानता है और उसी के मुताबिक फैसला करता है। मैं एक रिवायत पेश करके बात को खत्म करूं कि कुरान हदीस के खिलाफ या जुल्म के साथ अगर फैसला किया जाए तो अल्लाह ताला के यहां वो मरदूद होगा, काबिले कबूल नहीं होगा। हमारे यहां लोग आते हैं ना, कहते हैं सुलह कर लो और फिर ये बोलते हैं मानता नहीं है, ये लोग मानते नहीं है, ये इल्जाम तराशियां करते हैं। तो सुलह कराने वाला जो प्रोपेगंडा कर रहा है, जो खुद इख्तिलाफ को बढ़ावा देता है, कुछ लोग आते हैं जब नाकाम होते हैं तो एक फरीक की बुराई बयान करते हैं या दोनों की, तो और इख्तिलाफ बढ़ाते हैं एक की बुराई करके, वो मुखलिस नहीं है, अजर व सवाब नहीं चाहते, कुछ और चाहते हैं। तो जो सुलह कराना चाहता है, मैं एक रिवायत बुखारी की पेश करूं, वक्त ज्यादा हो गया है, इख्तिसार के साथ, पिछले हफ्ते भी मैंने पेश की थी, आमतौर से वो पेश नहीं की जा सकती की जाती इस मौजू में। एक सहाबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी कहते हैं कि एक देहाती आपके पास आया और उसने कहा कि मेरे दरमियान और मेरे मुकाबिल के दरमियान अल्लाह की किताब के साथ फैसला कीजिए। उसके बाद उसके पीछे एक दूसरा शख्स आया जो उससे ज्यादा समझदार और अफकाह था, फकीह था। उसने कहा हाँ अल्लाह के रसूल, आप हमारे दरमियान अल्लाह की किताब के मुताबिक फैसला कीजिए और मुझे इजाजत दीजिए बयान करने की। चुनांचे उन्होंने बयान करना शुरू किया और कहा कि मेरा बेटा इस शख्स के घर पे मुलाजिम था, आसिफ का लफ्ज है, इन्हें नौकरी करता था, मुलाजमत करता था। चुनांचे उसका और इसकी बीवी का ताल्लुक हो गया और इन्होंने जिना कर लिया। जब यह मामला सामने आया तो मैंने कहा कि ठीक है, इसके बदले में मैं तुमको 100 बकरियां दे रहा हूं और एक लौंडी दे रहा हूं और मामला खत्म किया जाए। तो एवज में मैंने इसे 100 बकरियां दी और लौंडी दी। लेकिन फिर मुझे कुछ लोगों ने बताया कि नहीं, इस गुनाह की सजा तुम्हारे बेटे पर 100 कोड़े है और इसकी बीवी पर यह है कि इसको रजम कर दिया जाए, 100 कोड़े और 1 साल के लिए जेलावतनी। जानी की यही सजा है शरीयत में, कुंवारे जानी के लिए 100 कोड़े और 1 साल की जेलावतनी, और शादीशुदा जानी के लिए रजम कर देना। वो जब लोगों ने मुझे यह बताया तो मैं आपके पास, हम लोग आए हैं, आप अल्लाह की किताब के मुताबिक फैसला कीजिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान अल्लाह की किताब के मुताबिक ही फैसला करूंगा। अल गनमु वल वलीदतु रद्दुन अलैक, कि बकरियां और वो लौंडी जो तुमने दी है इनको, वो तुमको वापस लौटा दी जाएगी। तुम्हारे बेटे को 100 कोड़ा मारा जाएगा, 1 साल के लिए जलावतन किया जाएगा। अल्लाह की किताब का फैसला यही है। और उनैस सहाबी रसूल उनैस वहां मौजूद थे, तुम जाओ इसकी बीवी के पास पूछो, अगर वो इतराफ करती है कि उसने जिना किया है तो उसको रजम कर दो। वो गए पूछे और उसने इतराफ किया, रजम कर दी गई। यहां बयान ये करना है, अहले इल्म ने इस हदीस से ये मसलन भी निकाला कई मसाइल के साथ कि देखिए इन दोनों के दरमियान एक इख्तिलाफ हुआ, जिना का मामला, गुनाह का मामला, जुल्म का मामला हुआ। शौहर को लड़के के बाप ने 100 बकरियां और एक लौंडी दे दी, इससे दोनों में सुलह हो गई, सुलह हो गई। लेकिन इस सुलह को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम नहीं रखा, बरकरार नहीं रखा। अगर सिर्फ सुलह ही मिल जाना ही, कैसे भी मिल जाओ, अगर यही मकसूद होता तो अल्लाह के रसूल कहते जाओ तुमने कर लिया ना, कोई बात नहीं। लेकिन आपने सुलह के उस तरीके को रद्द किया, अल्लाह का फैसला नाफिज किया, इसलिए सुलह कुरान हदीस के खिलाफ नहीं होगी। किसी ने अगर किसी का हक मारा है, किसी का हक लिया है, किसी पर जुल्म किया है, हलाल को हराम और हराम को हलाल बनाया है, जमात का कोई प्रॉपर्टी है आपने किसी को खासगी बना लिया है, तो यह जुल्म है, हराम है, इसको हलाल कीजिए, इसको साफ कीजिए, उसके बाद सुलह कीजिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें, हमारे पंचों को, हमारे दरमियान में सुलह करने वालों को तौफीक, सही तौफीक अता फरमाए, मुसलमानों के आपस के मामलात को दुरुस्त फरमाए, दोनों लोगों के दिलों को मिलाए। हम किसी की दुश्मनी और किसी की के बुग्ज़ और इनाद की बात नहीं कर रहे हैं,
ये जो हक और इंसाफ की बात कर रहे हैं, अगर इस पर अमल किया जाए तो दिल भी मिलेंगे, मोहब्बत होगी, आपस में ताउन और खुशगवार माहौल पैदा होगा, और जब ऐसा माहौल पैदा होगा तो अल्लाह की रहमत होगी। लेकिन क्या सवाल यह है कि हम और आप इसके लिए तैयार हैं? बारक अल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अल मजीद व नफ़अना व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुन बर्रुर रहीम।